हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे फ़ोन की वॉल्यूम को कैसे बढ़ाएं। जब भी हम कोई वीडियो देखते हैं तो उसकी साउंड बहुत ही कम आती है, या किसी से फ़ोन पर बात करते हैं तो भी हमारे फ़ोन की आवाज़ें जो हैं बहुत कम आती है। तो इस तरह के प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। उसे चेक करने के लिए आप इस तरह से ऊपर की ओर फिंगर करेंगे तो यहाँ पे आपको साउंड का सिंबल मिलेगा। तो आपका अगर इस तरह से होगी तो आप उसे बढ़ा दीजिएगा। अगर आपके फ़ोन में ये बढ़ा हुआ है फिर भी आपको आवाज़ें बहुत कम सुनाई दे रही है तो आप उसके लिए आप अपने सेटिंग वाले आइकन पे जाएंगे। सेटिंग का ऑप्शन हर मोबाइल में होती है, तो आप अपने सेटिंग को ओपन करेंगे और यहाँ पे आप ढूंढ लेंगे साउंड एंड वाइब्रेशन। तो देखिए ये रहा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आप टच करेंगे। जैसे ही टच करेंगे आपको यहाँ पे ऊपर ही आपको रिंग टोन के नाम से मिल जाएगी। आप ये चेक करके देख लीजिएगा कहीं इसका साउंड इतना पर तो नहीं है। अगर इस जैसे कि मैं आपको करके दिखा रही, इतना पर भी रहेगी तो आपका फ़ोन का वॉल्यूम जो है साउंड बहुत ही कम आएगी। आप चाहे किसी से बात करें या फिर आप वीडियो देखें, साउंड बहुत ही कम आती है। आप इधर से किसी भी तरह से बढ़ाने की कोशिश करें, नहीं बढ़ेगी। इसे आप क्या करेंगे, अपने सेटिंग में आके साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ओपन पे आके इसे बढ़ा देंगे तो ये क्या होगी, आप जब भी किसी से बात करेंगे तो भी आवाज़ें इसकी ठीक आएंगी, या फिर आप कोई वीडियो देख रहे हैं तो भी इसकी आवाज़ें ठीक आएगी। अगर बाय द वे अगर ऐसा करने से भी आपकी आवाज़ें फ़ोन की ठीक नहीं हो रही है तो उसके लिए आप एक छोटी सी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। आप अपने प्ले स्टोर में जाएंगे। प्ले स्टोर में जाने के बाद आप यहाँ पर सर्च करेंगे वॉल्यूम बूस्टर। वॉल्यूम बूस्टर के नाम से आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आप सर्च करेंगे VOL वॉल्यूम बूस्टर। तो आप यहाँ पे जैसे ही वॉल्यूम बूस्टर को टच करेंगे, मैं करके रखी है इसलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन आ रही है। आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगी, जैसे कि आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं आपको इस तरह का इंस्टॉल का ऑप्शन दिखेगा। तो आप उस पर जैसे ही टच करेंगे तो ये इंस्टॉल होने लगेगी। उसके बाद आपको भी इस तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आप क्या करेंगे, उस पर टच करेंगे। आप यहाँ पे जैसे ही टच करेंगे इस तरह से यहाँ पर आपको देखिए, यहाँ पर कोने में आपको फूल जैसा ऑप्शन मिलेगा। तो आप उस पर जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ से सेटिंग वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ भी आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है। और यहाँ पर आप ये मिलेगी आपको मैम अलाउ बूस्ट। तो आप इस पर टच करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं 60% है, तो आप यहाँ से 70 या 80 इतना तक आप बढ़ा सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ाइएगा। उसके बाद आप यहाँ से बाहर आ जाएं। बाहर आने के बाद आप यहाँ पर आप देखिए बूस्ट के नाम से आपको मिलेगी। और ऊपर में जो आपको वॉल्यूम का जो ये दिख रहा है ना, इससे कोई लेना देना नहीं है। ये हमारे जो फ़ोन का साउंड का जो यहाँ से आपको दिखा है ना, वही होती है। वहाँ से अगर आप कम कर देंगे तो यहाँ भी कम हो जाएगी। तो इससे आप छेड़छाड़ नहीं करिएगा। ये 100 पे है तो 100 पे ही रहने दीजिएगा। यहाँ बूस्ट वाले पे देखिएगा, ये बूस्ट जो है आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। इसे जो है आप सिर्फ 40% पर ही रखिएगा, 40 से ज़्यादा नहीं। 40 से ज़्यादा रखेंगे तो आपके फ़ोन की स्पीकर जो है वो ख़राब हो सकती है। आप यहाँ पर साफ साफ देखकर पढ़ भी सकते हैं। यहाँ आप देख लें, यहाँ पे लिखा हुआ है वार्निंग प्लेइंग ऑडियो एट हाई वॉल्यूम माई डैमेज स्पीकर हायरिंग ऑल यूज इज एट योर ऑन रिस्क particularly beware of boost about 40% स्पेशली विथ म्यूज़िक। आपको सिर्फ 40% पे ही रखनी है। मैं बार बार आपको समझा रही हूँ, इसे 40 से ज़्यादा ना रखें। अगर आप कम रख सकते हैं, आप ऐसा कीजिएगा कि पहले इसे कम पर रख कर देखिएगा। 1-2% बढ़ाइए, फिर चेक कीजिए, फिर बढ़ाइए, फिर चेक कीजिए। ऐसा करने से आप देखिएगा कि आपकी आवाज़ जो है फ़ोन की कितने पर अच्छी आ रही। आप उतना पर रख कर छोड़ दें। अगर फिर भी आवाज़ कम आ रही है तो इसकी लास्ट जो है आप इसे 40% पर ही रखेंगे, उससे ज़्यादा नहीं।
तो इससे आपकी आवाज़ें जो है बहुत ही अच्छी आएगी आपकी फ़ोन की। और हाँ, कभी कभी लोग ऐसा भी करते हैं कि उसकी फ़ोन की आवाज़ें ठीक ठाक है, फिर भी वो उसे और ज़्यादा बढ़ाने के लिए इस तरह का ट्रिक का इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसा ना करें, आपका फ़ोन जो है ख़राब भी हो सकती है, स्पीकर फट भी सकती है। तो इस तरह का सावधानी आप रखें कभी भी। और इससे जो भी आपकी फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम थी, इससे 100% ठीक हो जाएगी। यह जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल पे आप अगर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले देखने को मिले। तब तक के लिए अपना